यो देखो भाई, यो कटराला रूट है, इस पर थोड़ा नींद नांद में नहीं कम चल लिया करो। इतना बड़ा हादसा हो रहा है कि जो ट्रक एक्सीडेंट हुआ है, पूरा का पूरा ट्रक चेसी पता फट गया है। बिल्कुल इतना ज़बरदस्त है कि नीचे पड़ने से भी ना सोच लो कि उस ड्राइवर की बेचारे की ज़िंदगी थी बच गया हो, नहीं तो पूरा ट्रक नीचे पड़ना था। अपना थोड़ा भाई